कि मैंने सपने में श्याम को देखो है, सुनो पंडित जी मैंने। मैंने सपने में श्याम को देखो है, सुनो पंडित जी ओ पंडित जी, लली मैंने अपने कन्हैया को सपने में देखो है। तुमने सपने में देखो है? हाँ। लली पागल हो गई का? सपने कहूँ अपने ना होते, सपने तो झूठे हुआ जाते। पंडित जी हाँ। सोना ही देखो 4 बजे को सपनों झूठो ना होते हुए। लली एक बात बताए तो? हाँ 4 बजे को सपनों बताए हम। हाँ। आज हमें 4 बजे सपनों आए रहो तो कि हम हेलीकॉप्टर में बैठ के और ऊपर उड़े रहे हैं, ऊपर उड़े रहे हैं। कहूँ जब पंडाल के ऊपर में निकल जाता है, कहूँ बाबा जी की छत में निकल जाता है, बुआ छत पे बैठी दिखाई देती हैं। ऐसे करके लला लली हम सब में निकल गए और जब आंखी खुली लली बोलो। हम देख रहे हैं बाबा जी को ब्याह हो रहा छत पे बैठे बैठे ऐसे करके सपने हमें और जब आंखी खुली तो टेंट भाई गद्दा पे डरे थे। पंडित जी हाँ देखो तुम्हारा सपना झूठ है लेकिन हमारा सपना झूठ ना है पंडित जी। झूठी ना लली देखो 4 बजे को सपना झूठी हो जाते कहूँ तुम जा बताओ कन्हैया तुमसे कह का गई थी? कन्हैया हमसे जा कह गए थे तुम काऊ से ए पत्र लिखवाए के भेजवाए दियो सो ये मैं तुम्हें लिवाए ले जाइए। तो पत्थर फिर तुम लली लेक हो जाइए, हमारे जाना समझ में आ रही। पंडित जी हाँ देखो और तो कोई है ना इन पहचान वालो, ऐसा करो पंडित जी तुम ही चले जाओ। देखो लली हम पे तो पत्थर ना जाए पे तुम 60 को द्वारे का आएगो, हम तो बैसे बड़े बूढ़े हम लो जाइए तो खच्चो ही जाइए। तासे ऐसो करो अपनो पत्र को पे भेजवाए दियो, हम तुम पत्र ना लइया पे चले जाओ पंडित जी। हम लली ना लइया पे अपनो कहू हम बताएं ऐसो करो तुम पत्र लिख के अपनो फोन पे कर दे। अच्छा फोन पे कर दे? हाँ हमारे कन्हैया फोन ना चलाते चलाता ना। तो लली ऐसो करो कैसे? पत्र तो हम तो ले ना जाए पे तो हम क्या बताएं तुम्हें, बड़ा दुखी है हम तो। पंडित जी हाँ चले जा लली तुम हाँ। दिखाई ना दे तो बुढ़ापे की दी है, मुंह में दांत ना है, पेट में हाथ ना है, घटिया घाट फरक्का बात हो रही, सतुआ खाए खाए के तो हम गुजर कर रही है। जइयो ना पंडित जी। हम ना ले जाए पे चले ना जाओ ना, हम ना जाए पे ना जाइयो ना नहीं जाइयो जाइए नहीं जाइयो। अरे ना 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 लली अगर तुमने लगाई फांसी तो हमें हो जाए खांसी, तो मैं ऐसो करो पत्र लिख दो हम तो ले जाए पत्र जब चले जाइयो। जब बिटरिया हमें लगा तो ब्रह्म हत्या लगवाए दिए ऊपर मंत्र ना ना लिखो लिखो तो मोटे मोटे अक्षर में लिखियो हम पढ़े ले ठीक है तो सही मोटे मोटे अक्षर में लिखे आज रुकमणी जो रहा है